भाई ये तो मानना पड़ेगा, विदेशों में टेक्नोलॉजी की कितनी ज़्यादा कदर है। आप ये देखना, हमारी जो कंसील सिस्टम होती है, कवर प्लेट, इस पे भी इन्होंने टाइल चिपका के बिल्कुल फिनिशिंग टच दिया है। भाई मानना पड़ेगा अंग्रेज़ों को, दिमाग को। बहुत ही बेहतरीन, एक्सपेंसिव, यूनिक इनको काम चाहिए, क्योंकि टाइल अगर है तो वहाँ पे इनके जो अपर प्लेट्स हैं वो भी बिल्कुल टाइल के लेवल में और टाइल के कलर के और टाइल से ही बनी होनी चाहिए। तो देख सकते हैं आप किस तरीके से पूरा प्रोसेसिंग में लगे हैं। एक टाइल वाला भी कितनी ज़्यादा मेहनत करता है फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर अपने वर्क को लेकर। मतलब हमारे यहाँ तो टाइल वाला यही बोल देगा, भैया ये काम मेरे बस का नहीं है, मैं कटिंग करके मैं नहीं लगा पाऊंगा। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं, टाइल वाले को भी भाई सलाम है, सलाम।